अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्यारे भैया, सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। अच्छा, निसान सनी है। प्रॉब्लम इसमें यह है कि इसके जो इंजन है मिसफायर कर रहा है। अभी मैंने एसी ऑन किया तो गाड़ी जो है ना वो मिसफायर कर रही है। ठीक है, तो इसको मैंने कंप्यूटर लगा के चेक किया तो इसमें कोई कोड वगैरह नहीं है। तो सिंपली इसको मैनुअली चेक करना पड़ेगा। किस तरह मतलब है कि इसमें मिसफायर चेक की जाती है कंप्यूटर के साथ, कौन सा सिलेंडर जो है मिसफायर कर रहा है। अभी आप देखें मैंने डी में डाली है तो गाड़ी काफ़ी जो है ना मतलब है कि डिसेबल, मतलब है कि वाइब्रेशन ज़्यादा कर रही है, मिसफायर कर रही है। तो अगर आप देख सकें ये बोनट खुला हुआ है तो किस तरह ये वाइब्रेशन कर रहा है। ये एन में डाली है तो स्टिल खड़ा हो गया। ओके, तो इसको मैनुअली हम चेक करने का तरीका कार ये है कि एक्टिव टेस्ट में जाएंगे। एक्टिव टेस्ट में जाके हम इसमें पावर बैलेंस में जाएंगे। ओके जी, अब यहाँ पर हमने शॉर्टकट बताता हूँ। सिलेंडर सेलेक्ट करना है। अगर ये 1 नंबर है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर 1 नंबर है तो हम इसको कन्फर्म करेंगे। कन्फर्म करने के बाद मैं आप इसको ये चेक करता हूँ कि क्या इसमें मिसफायर है कि नहीं है। अच्छा, अब मिसफायर का पता इस तरह चलेगा जैसे ही आप टेस्ट स्टार्ट करेंगे। सिलेंडर मैंने 1 नंबर सेलेक्ट कर लिया तो इसकी जो इंजन की वाइब्रेशन जो अभी मतलब है कि हो रही है ना मिसफायर, अगर उससे कम होती है या सिलेंडर मिसफायर में मतलब इंजन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सेम वैसी ही मिसफायर है, तो इट्स मीन कि वो वाला सिलेंडर हमारा मिसफायर कर रहा है। और अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं 2 नंबर सेलेक्ट करता हूँ तो 2 नंबर में अगर मैं टेस्ट स्टार्ट करता हूँ तो वहाँ पर अगर मिसफायर ज़्यादा होती है तो इट्स मीन कि वो हमारा सिलेंडर काम कर रहा है। तो मैं अभी आपको चेक करवाता हूँ। ये 1 नंबर है और मैंने इसको किया है लेकिन मेरे बिल्कुल स्टिल वहीं पर है। इसमें मिसफायर जो है ना ज़्यादा इंजन मिसफायर नहीं कर रहा, सेम वहीं पर खड़ा हुआ है। ठीक है, इसको रीसेट करूँगा। ओके, 2 नंबर सिलेंडर पर गया, इसको मैंने कंफर्म किया तो स्टार्ट इसमें जाऊँगा तो ये देखें बहुत ज़्यादा मिसफायर हुई है। ओके, इसमें ज़्यादा मिसफायर है और इसके आरपीएम भी जो है वो डाउन हो गए हैं। अभी रीसेट करूँगा और गाड़ी बंद हो गई है। ओके, तो अभी मैं सेम इसी तरह, वीडियो लंबी हो जानी है, सेम इसी तरह जो है ना इसका मिसफायर जो चेक करते हैं। जो भी आपका सिलेंडर में इसको चेक करना है, फॉर एग्ज़ाम्पल ये 3 नंबर है, इसको यहाँ पर स्टार्ट टेस्ट पे जाएंगे, ऐसे रीसेट, गाड़ी बंद हो गई है। मतलब ये हमारे काम कर रहे हैं। 1 नंबर सिलेंडर जो हमारा काम नहीं कर रहा।